हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज हमारे पास है Redmi का Note 6 Pro, जिसमें कि चार्जिंग की प्रॉब्लम है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये चार्ज नहीं हो रहा। तो चलिए करते हैं इसको ठीक। खोलते हैं इसको सबसे पहले। तो सबसे पहले सिम पिन निकालने देंगे। तो खोलेंगे इसको। चार्जिंग को निकालेंगे। मुझे देखो चार्जिंग निकल चुका है। चलिए बोलते हैं चार्जिंग जैक इसका सबसे पहले। तो पहले से चारों तरफ होल्ड कर लेंगे इसको अच्छी तरह से, और फिर ये वाला चार्जिंग जैक लगाएंगे इसमें अच्छी तरह से बिठा के। फिर अब करते हैं इसको सोल्डर। तो सबसे पहले हम साइड में सोल्डर करेंगे फिर टांगे। और उसके बाद करेंगे इसकी 5 टांगे शोल्डर। तो अच्छे शोल्डर करने के बाद इसको लगाते हैं फ़ोन में और करते हैं चार्जिंग चेक। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें, ताकि आपको मोबाइल रिपेयरिंग रिलेटेड वीडियो मिलती रहें।